बालेश्वर जिला नीलगिरी उपखंड अधीन औपदा ब्लॉक कांडगरढ़ी पंचायत सिकिड़िया ग्राम विश्वेश्वर महादेव मंदिर निकट एक फार्म हाउस रे अग्निकांड घटी। सोमवार राति प्राय 2टा समय एही अग्निकांड घटिथिबा जणापड़ी। एही अग्निकांड रे 100 रु ऊर्ध्व छेली जीवंत दग्ध हो जाइथिबा बेले 20 लाख टंकार ऊर्ध्व मूल्यर संपत्ति नष्ट हो जाइथिबा जणापड़ी। केही दुर्बृत्त पूर्व शत्रुता जोगु निया लगाई दैथिबा अभियोग होइछि। वीडियो करछु अच्छा ना सब एगुडा वीडियो करो हला तुमरो 3 जण गणी। सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज़ सबुठारु आगे देखिबा पई।